रात का समय था। पूरा जंगल नींद में डूबा हुआ था। बस एक जगह से अजीब आवाज आ रही थी। वो थे गधे की खर्राटे। गधा गहरी नींद में सोता और इतनी जोर से खर्राटे लेता कि आस-पास के जानवर चैन से सो नहीं पाते। लोमड़ी गुस्से में, हे भगवान, ये रोज रोज के खर्राटे मुझे सोने नहीं देते, अब कुछ करना ही पड़ेगा। कई बार लोमड़ी ने गधे से शिकायत की, लोमड़ी भाई जरा धीरे खर्राटा लिया करो, रात को नींद पूरी नहीं होती। गधा हंसते हुए अरे बहन, ये तो अपने आप निकलते हैं, मैं क्या करूं। धीरे धीरे लोमड़ी का गुस्सा और बढ़ गया। उसने ठान लिया कि गधे को जंगल से बाहर निकालना ही होगा। कुछ दिनों बाद जंगल में शेरनी का कीमती हार गायब हो गया। अफरा तफरी मच गई। शेर सिंह, हर जानवर के घर की तलाशी लो, गहना जहाँ मिलेगा वहीं चोर होगा। तलाशी शुरू हुई और जब गधे की घर की बारी आई तो सब हैरान रह गए। गहना वहीं पड़ा मिला। गधा घबरा कर, नहीं महाराज, मैंने चोरी नहीं की, मुझे तो पता भी नहीं ये गहना मेरे घर कैसे आया। शेरनी गुस्से में, बहाने मत बनाओ, सबूत तुम्हारे खिलाफ हैं, तुम ही चोर हो। नतीजा यह हुआ कि गधे को 1 महीने के लिए जंगल से निकाल दिया गया। बेचारा गधा शर्मिंदा होकर चला गया। असलियत ये थी कि गहना लोमड़ी ने ही गधे के घर में रखा था। उसकी चाल साफ थी, गधा जाएगा तो खर्राटों से छुटकारा मिलेगा। 1 महीने बीत गया। गधा जब लौटा तो उसने सच्चाई साबित करने का निश्चय किया। उसी रात लोमड़ी फिर से शेरनी के गहने उठाकर गधे के घर रखाई। अगली सुबह वही हंगामा हुआ। शेरनी चिल्लाकर, गधा, तुमने फिर चोरी की है, अब तुम्हें जंगल से हमेशा के लिए निकाल दूंगी। भोलू जोर से, रुकिए महारानी, गधा चोर नहीं है, मैंने सब देखा है। सभी जानवर चौंक गए। भालू, कल रात मैंने अपनी आंखों से देखा कि लोमड़ी गहना उठाकर गधे के घर रख रही थी। यह गधे की साजिश नहीं बल्कि लोमड़ी की चाल है। सच सामने आते ही लोमड़ी हक्का बक्का रह गई। लोमड़ी घबरा कर, ममा मुझे माफ कर दो, मैंने गधे को बेवजह बदनाम किया। गधा शांत होकर, मैं बदला नहीं लूंगा, गलती तुम्हारी थी, लेकिन खर्राटों की वजह से तुम परेशान हुई, अब मैं अपना इलाज कराऊंगा। लोमड़ी शर्म से, धन्यवाद गधे भाई, तुम सच में बहुत बड़े दिल के हो। बाद गधे ने खर्राटों का इलाज शुरू किया और लोमड़ी ने कसम खाई कि अब कभी किसी पर झूठा इल्जाम नहीं लगाएगी। धन्यवाद मित्रों। ये स्टोरी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे डीबीटी कार्टून चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।